नमस्कार दोस्तों, मैं आपका दोस्त राजू। कैसे हैं आप सब? आशा करता हूँ आप सब ठीक होंगे। ये आज हमारे पास एक DD फ्री डिश का सेटअप बॉक्स आया जिसमें आवाज़ नहीं है। ठीक है, इसमें हम आपको आज इसे रिपेयर करके बताएंगे इसमें क्या कमी आती है, कहाँ से आवाज़ इसमें जाती है। देखो ये देखो, इसमें आवाज़ नहीं है। ठीक है, चैनल हमारा बिल्कुल ठीक आ रहा। तो हम आपको दिखाते हैं इसमें क्या कमी होती है। और ठीक है दोस्तों, अभी हम इसके रिपेयर करके आपको दिखाते हैं। ठीक है, अभी इसे का हम प्लग निकाल देते हैं। पहले हमने इसका प्लग निकाल दिया और इस पर ये हमारी साउंड IC है इसकी। ठीक है, अब इसमें पहले हम पेस्ट लगाते हैं। आज हम इसे आयरन से ही निकालेंगे, 60 वाट के आयरन से। पेस्ट निकालने के बाद ये देखो, इसमें अच्छी तरह से हमें पेस्ट लगा लेना। सबसे ज़्यादा जितना पेस्ट ज़्यादा होगा, यानी इतना भी नहीं है कि ज़्यादा ही लग जाए। ठीक है, उतनी ही जल्दी IC निकलेगी हीट होकर के। आयरन 60 वाट का ही होना चाहिए जब भी निकलेगा। आयरन से ज़्यादा वाट का हो, जितनी हीट ज़्यादा होगी उतनी जल्दी निकलेगी। तो मैं अभी आपको दिखाता हूँ निकाल करके। अब हम आपको इसे निकाल करके दिखाते हैं। ये इसमें शोल्डर ज़्यादा लगाएं जिससे कि शोल्डर से ही निकलेगी IC। ये देखो लगा दिया, ऐसे ही इधर की साइड लगा दें। जितना शोल्डर ज़्यादा होगा उतनी ज़्यादा जल्दी निकल जाएगी गर्म होने के बाद। यार मोटर का पानी LED है तो खाली है, खाली। ये देखो दोस्तों, हमने IC हटा दी है। अब ये हमने देखो दोस्तों IC हटा दी है। ये देखो, इसका नंबर कैमरे में शायद नहीं दिखेगा तो अच्छी बात है। नहीं दिख रहा, वैसे मैं बता दूं 4558 नंबर है इसका। ठीक है, ये साउंड IC होती है। अब हम इसके जो प्रिंट है इन्हें साफ़ कर लेते हैं। ये अच्छी तरह से साफ़ करना होगा दोस्तों, नहीं तो शॉर्टिंग हो गई तो कार्ड ख़राब हो जाएगा। ठीक है दोस्तों, इसमें हम थोड़ा पेस्ट लगाकर जब साफ़ करते हैं। ये दोस्तों हमने देखो बिल्कुल साफ़ कर दिया है ये। ठीक है, देखो अब हम ये दूसरी IC हमने प्लेट में से निकाली, कार्ड में से, वो भी इसी आयरन की मदद से। ठीक है दोस्तों, ये देखो इस पर नंबर दिख रहा थोड़ा बहुत 4558। अब हम इसमें एक कट ये जो बिंदी सी दिखाई दे रही है ना, वो इस कट की तरफ को आएगी। इसमें जो कट दिखाई दे रहा है, ये जो कट है इस कट की तरफ को आएगी ये बिंदी। ठीक है दोस्तों, अब मैं इसे डालकर दिखाता हूँ। ये वीडियो बहुत बड़ी हो जाएगी दोस्तों। ये हमने देखो IC सोल्ड कर दी है 4558। ठीक है, ये पिन, ये जो बिंदी सी दिखाई दे रही होगी तुम्हें IC में,
ये देखो दिखाई दे रही है ना, ठीक है। ये इधर की साइड रखनी और ये बड़े सफाई से, बड़े से होशियारी से करनी। ये हम आयरन से कर रहे हैं, नहीं तो सफाई तो इसकी भैया SMD से ही आती है। ये तो मगर ये है कि हमारे पास SMD नहीं, तो हम इसी से रिपेयर कर देते हैं सारी चीज़ें, जो भी चीज़ करते हैं। अब हमने इसका लगा दिया। अब हम इसका प्लग लगाकर तुमको दिखाते हैं। अब हमने इसका देखो, ये इसका सेट टॉप बॉक्स है और हम इसका प्लग लगा दिया। इसमें देखो लाइट आ गई और ये हमारे ऑन हो गया सेट टॉप बॉक्स। ये देखो आवाज़ भी आ गई, ठीक है। साइन लैंग्वेज में कुछ मैसेज देने की कोशिश कर रही है, ये है, इसीलिए वो ये ठीक है ना दोस्तों, ये उन्होंने सीखी थी। ठीक है ना दोस्तों। तो अब आपको पता ही पड़ गया होगा कि DD फ्री डिश में आवाज़ का फॉल्ट आए तो क्या करना है, ठीक है। आज के वीडियो में बस दोस्तों इतना ही। मेरे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें, कमेंट करें और शेयर करना बिल्कुल ना भूलें। जय हिंद, जय भारत।